بارشو کی بوندو میں نے آپ کو راستے میں نہیں گھر تک ڈراپ کرنے کی ذمہ داری لی ہے اور میں اپنی ذمہ داریوں سے نظریں نہیں چراتا. بتائیں کس طرف جانا ہے؟ میں تو دانی سیریسلی سوچوں کہ میں تمہاری شادی کروا دوں. پھر تمہاری بیوی آئے گی نا تو وہ میری ہیلپ کرے گی اس گھر میں. اٹس اے گڈ آئیڈیا. یہ ضرور ہے کہ میں اس لڑکی کو ابھی تک بھول نہیں پایا. خدا جانے اس سے وہ میری پہلی ملاقات تھی یا پھر آخری. دانیل سر، ارے ہاں، وہ آج وین بھی نہیں آئی تھی لینے کے لیے. حالات اتنے خراب تھے، پھر دانیل سر نے مجھے ڈراپ کیا تھا آفس سے گھر. السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام بیٹا. کیا بات ہے، آج میری بیٹی زیادہ تھک گئی ہے؟ بس ذہنی طور پر تھک گئی. ایک بات تو بتائیں بابا، کچھ لوگ اپنی ذہنیت کو دوسرے لوگوں پر مسلط کیوں کرتے ہیں؟ شاید اس لیے بیٹا کہ وہ اپنے انجام سے بے خبر رہتے ہیں، نہیں جانتے کہ ہر چیز لوٹ کر اپنے اصل کی طرف آتی. آج پھر تمہیں فواد اسٹاپ پہ لینے نہیں آیا نا، اور دلاور میں تنگ کیا ہے نا. کبھی کبھی میں سوچتا ہوں بیٹا کہ تم پہ ساری ذمہ داریاں دینے کے بجائے میں نے فواد کو یہ ذمہ داریاں سونپی ہوتی، تو اس کی شخصیت میں یہ لاپرواہی کا عنصر جو دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے شاید نہ ہو. سوری بابا، میں نے آپ کو ڈسٹرب کر دیا نا. نہیں بیٹا، بیٹیاں تو خدا کی رحمت ہوتی ہیں، اور خدا کی رحمت سے کوئی ڈسٹرب ہوا ہے بھلا؟ تم فکر مت کرو، میں دلاور سے خود بات کروں گا. مرحوم عتیق بٹی میرا بڑا اچھا دوست تھا، دلاور کم از کم میری اور اس کی دوستی کا تو خیال کرے گا نا. ویسے نو ڈاؤٹ مشا اور دانیال کی جوڑی بہت اچھی لگے گی. مشا اچھی لڑکی ہے، بلکہ انفیکٹ بہت کلچرڈ سی لڑکی ہے. میں تو کہتی ہوں آپ ہی آپ بالکل بھی دیر مت کریں، کیونکہ مشا کے فیملی میں آلریڈی بہت زیادہ پروپوزلز ہیں. ہاں مشا اچھی لڑکی ہے، لیکن ہمارا دانی بھی کوئی کم نہیں ہے. اور تم دیکھنا، ہم دانی صاحب کی فیملی بہت خوش ہوگی ہمارے ساتھ رشتہ جوڑنے میں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. اچھا یہ بتائیے، کب بلا رہی ہیں آپ مشا کی فیملی کو؟ میں سوچ رہی تھی کہ نیکسٹ ویکینڈ دعوت رکھوں. تم نے آنا ہے سادیا. آئی ایم سو سوری. آپ کو تو پتا ہے کہ ایگزیبیشن فائنل پروسیس میں ہے. ویل آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ. ان فیکٹ میں ربیہ کو کہہ دوں گی، وہ ضرور آئے گی. میں نے ربیہ کو فون کر کے آج بات کر لی تھی، وہ نہیں آ سکتی، اس کے ان لاز آ رہے ہیں. واٹ، ربیہ کے ان لاز آ رہے ہیں؟ لیکن اس نے تو مجھ سے اس بات کا ذکر بھی نہیں کیا، بلکہ ان فیکٹ دو دن سے وہ بوتیک بھی نہیں آئی ہے. او مائی گاڈ، میں خود بھی تو اپنے کام میں اتنی الجھی ہوئی تھی کہ میں نے اسے بات بھی نہیں کی. ارے بابا، وہ بوتیک کیسے آ سکتی ہے؟ وہ تو اب پورا پروٹوکول تیار کرے گی نا اپنے ان لاز کے لیے. لو میرج نہیں ہوئی، بلیک میل ہو گیا ہے. آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ، 24 گھنٹے سلمان خوش رکھنے میں رہتی ہے وہ. اٹس جسٹ ٹو مچ. چلیں چھوڑیں نا. اچھے بتائیں، واٹ آر دا پلانس فار دا ڈنر؟ ہاں، آئی واز تھنکنگ یا تو باہر سے آرڈر کر لوں گی کھانا، یا پھر گھر پہ بنوا لیں گے. واٹ ڈو یو تھنک؟ ان فیکٹ میں آپ کو ایک نمبر دیتی ہوں، ان کی کیٹرنگ بہت زبردست ہے، آپ ان سے بنوائیے کھانا. او مائی گاڈ، اٹس ٹو لیٹ، آئی ہیو ٹو رش. اوکے.
ठीक है, फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करूंगी. ओके, ऑल द बेस्ट, टेक केयर. ओके ओके, बाय. आप अभी तक काम कर रही हैं? सारा स्टाफ जा चुका है. आपको मालूम है कि शहर के हालात खराब हो गए. सॉरी सर, ध्यान ही नहीं किया, मैं काम में इतना मसरूफ थी. आप एक काम करें, अपना सारा सामान समेट लें और मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ. क्या आप किसी को भी ऐसे ही घर बुला लेती हैं? नहीं, वो मैंने बिना सोचे ऐसे ही कह दिया जल्दी से. मालूम नहीं क्या क्या आप आई. नहीं नहीं, इट्स ओके, आई एम जस्ट जोकिंग. अगली बार आऊंगा और चाय पी के जाऊंगा. क्या हुआ आपी, क्या सोच रही हैं? ये जो बाहर से पढ़कर आते हैं वो लड़के इतने अजीब से क्यों होते हैं? क्या मतलब? मतलब पहले हमारे ऑफिस का माहौल बहुत सीरियस और सोबर होता था. वो हमारा बॉस का बेटा जो बाहर लंदन से पढ़कर आए, जब से उसने ऑफिस ज्वाइन किया ना, ऑफिस का माहौल ही बदल गया है. कहीं ये वही तो नहीं जिसकी गाड़ी में आप अपना मोबाइल भूल गई थी? छोटी छोटी सी खुशियों कामयाबियों को सेलिब्रेट करता है. देखो ना, वो हमारे ऑफिस की हिना नहीं है, शादी उसकी हो रही है और पूरे ऑफिस की तरफ से पार्टी ये दानियल सर दे रहे हैं. हर वक्त मुझसे पूछते रहते हैं ना, काम करती हो, थक तो नहीं जाती? लो, अब जब ऑफिस जाना है, काम करना है, तो थकना कैसा, काम तो करना ही है ना. तो ये बात सिर्फ आपसे पूछते हैं या सबसे? मुझसे तो पूछा था, बाकियों का नहीं पता. कहीं आप ही, आपको आपके सपनों के शहजादा ढूंढते ढूंढते यहाँ तो नहीं आ गया? तुम रहो अपनी ख्वाबों की दुनिया में पागल. सिर्फ बात तो बताए कि दिखने में कैसे हो? जैसे अपर क्लास के लड़के होते हैं, गुड लुकिंग, हैंडसम, स्टाइलिश, कॉन्फिडेंट. अब समझ आई ना, इतने दिनों से मैं कह रही हूँ शहजादी ऑफिस में, शहजादा कहाँ गायब है? अब आया ना शहजादा, यहाँ शहजादी, वहाँ शहजादी, यहाँ कमीज है. अरे बताओ, तुम्हें से बॉस नहीं होगी? अच्छा, प्लेजेंट सरप्राइज. जितनी आप इंट्रोवर्ट हैं, मैं तो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था कि आप इस पार्टी में आएंगी भी कि नहीं. मैंने अमूमन देखा है लोग दूसरों के बारे में बहुत जल्दी से जज कर लेते हैं, जबकि हकीकत उसके बरक्स होती है. मैं इतने भी पुराने ख्यालात वाली या बैकवर्ड नहीं हूँ जितना आप समझ रहे हैं. आप शायद मेरी बात का बुरा मान गई. बस में बुरा मानने वाली कौन सी बात है? इनफैक्ट मैं तो ये देख रही हूँ कि आप इतनी जल्दी क्यों आ गए, अभी तो मेहमान भी नहीं आए.
आप तो बॉस हैं, आपका तो नहीं बनता इतनी जल्दी आना। वैसे आज आप बहुत अच्छी लग रही हैं, आम दिनों से हटके। थैंक यू सर। एक इंटरेस्टिंग बात बताओ, मेरी पूरी जिंदगी में मैंने जिन खवातीन की तारीफ की है उसमें आप नंबर फोर्थ पे आते हैं। नंबर फोर क्या मतलब? मतलब ये कि पहले नंबर पे मामा, दूसरे पे आनी, तीसरे पे मेरी प्यारी सी बहन और फोर्थ पे तुम। फवाद इधर आओ। पता नहीं क्या कमी रह गई थी। मुझे कम से कम तुमसे इस रिजल्ट की तवक्को नहीं थी। क्या बुराई है रिजल्ट में बाबा? अच्छे खासे तो मार्क्स हैं। ये अच्छे मार्क्स, अच्छे मार्क्स हैं ये। देखो जरा गौर से, लो देखो, हर सब्जेक्ट के अंदर तुमने एवरेज मार्क्स लिए। तो अगर रजा का फोन नहीं आता तो मैं लाइन में रहता ना, और तुमने तो मुझे बताने की जहमत भी नहीं की। बाबा इस दफा के पेपर्स भी तो अच्छे खासे हार्ड थे, उस लिहाज से तो मेरा रिजल्ट अच्छा ही आया है ना। देखो फवाद, मैंने बेटा लोगों में इल्म बांटा, ये फजूल के बहाने देकर तुम मुझे मुतमईन नहीं कर सकते। तुम्हारे पर घर की कोई जिम्मेदारी नहीं थी, है? कमाने की फिक्र नहीं, सिर्फ तुम्हारा एक ही काम था, पढ़ना और खूब पढ़ना। रोजाना हर बार कंबाइन स्टडी का बहाना करके दोस्तों में घिरे रहते थे, ये तीर मारा ना तुमने। मित्र बेटा ने जॉब के साथ साथ अपनी तालीम मुकम्मल की, मनाल पूरे घर का काम करती है, पढ़ती भी है, अपनी दोनों बहनों से कुछ सीख लेते बेटा। फवाद अफसोस तुम मेरे अकलौते बेटे, मगर तुमने कभी इस बात का हक अदा नहीं किया बेटा, कभी भी नहीं। हाँ हाँ बाबा, अच्छी तरह जानता हूँ, आपने अपने इकलौते बेटे के मुकाबले में हमेशा बेटियों को फौकियत दी है। ना मैं कल आपको अजीज था और ना आज। शायद आपको मेरी बातें कंफ्यूज कर रही हैं, मैं आपसे डायरेक्टली सवाल कर लेता हूं। मिथत, I really like you. और मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। मैं घुमाने फिराने के बजाय सीधे अल्फाजों में कह देता हूँ, मैं आपकी बेटी मिद्दत से शादी करना चाहता हूँ। ये सब ना, ये सब उस दिलावर भट्टी की वजह से हुआ है, ना ही वो घर आता और ना बाबा की ये हालत होती। ये प्यार है, प्यार है, ये प्यार है, प्यार है। क्या बात है मित्र, आप अभी तक गई नहीं? नहीं, एक्चुअली मेरे भाई ने मुझे लेने आना है, उसी का वेट कर रही हूँ, मगर उसका फोन ही बंद जा रहा है, इसी वजह से परेशान हो रही हूँ। तो इसमें परेशान होने की क्या जरूरत है, आए मैं आपको ड्रॉप कर देता हूँ। क्या सोच रही हैं आप, डोंट यू ट्रस्ट मी? नहीं, ये बात नहीं है, एक्चुअली भाई की वजह से परेशान हो रही हूँ। तो यहाँ खड़े रहने से परेशानी दूर तो नहीं हो जाएगी? आई मैं आपको घर ड्रॉप कर देता हूँ, बल्कि
आपके घर में कोई और है? जी मेरी छोटी बहन मनाल। जबरदस्त, भाई रहा हूँ जी कॉलर। हाँ थैंक यू सर, वैसे मुझे याद नहीं रहा, मैं अपनी बहन को फोन कर लूँ। तो फिर चले ना, रास्ते में बात कर लीजिएगा। आ जाए इसको। ये ठीक किया आपने, क्या आप दानिल सर के साथ आ रही हैं? वरना फवाद भाई को तो आदत पड़ चुकी है रोजाना कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट करने की। बाबा ने उन्हें डांट क्या दिया, वो तो गुस्से से घर से ही निकल गए। और आपको पता है, अभी मैंने रजा भाई को कॉल की थी, फवाद भाई उनके ही घर पर हैं। अगर उन्हें अपने अलावा किसी और की परवाह होती ना, तो आज गुस्से से घर से नहीं निकलते और ना ही अपना मोबाइल ऑफ करते। चलो तुम बाबा के साथ बैठो, बस मैं आ रही हूँ थोड़ी देर में, ठीक है? जी आप आ जाए। ओके बाय। बाबा कितने टेंस होंगे फवाद की इस हरकत से, मगर फवाद उसे तो लगता है कोई एहसास ही नहीं है। वो कब अपनी जिम्मेदारियों को समझेगा? मिद्धत, मिद्धत। जी जी एक बात तो बताएं, आर यू एंगेज्ड? जी मैं एंगेज हूँ। क्या हुआ, आपने गाड़ी क्यों रोक दी? आप सच कह रही हैं? वाकई में एंगेज्ड है? किससे? मैंने गलत नहीं कहा सर, मैं वाकई अपनी फैमिली की जिम्मेदारियों में एंगेज हूँ। आपने तो मुझे डरा ही दिया, मैं समझा आप किसी के साथ कमिटेड है। शायद आपको मेरी बातें कंफ्यूज कर रही हैं, मैं आपसे डायरेक्टली सवाल कर लेता हूँ। मिद्धत, आई रियली लाइक यू और मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? बेटा जब हर महीने किरायत में पाबंदी से मिल जाता है तो घर आने की क्या जरूरत है? अरे बुजुर्गो, ऐसा करोगे तो कौन आएगा? और बात कुछ ऐसी थी कि मुझे खुद चलकर आना पड़ा, और आप ही बताओ ना, घर की बात सड़क पे करता हुआ अच्छा तो नहीं लगूंगा ना। बैठ जाएं, सुकून से बैठ के बात करते हैं। कैसी बात? हाय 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 बुजुर्गो, आपने सुना तो होगा ना, जहां बेरी होती है वहां पत्थर तो आते हैं। अब मिद्दत आपकी बेटी है तो उसका रिश्ता मांगने के लिए आपके घर आना तो होगा। क्या मतलब है तुम, कहना क्या चाहते हो तुम? मास्टर साहब, सारी जिंदगी आप दूसरों को सबक पढ़ाते रहे, अब मेरी सीधी सी बात आपकी समझ में नहीं आ रही। चलो तो फिर ठीक है, मैं घुमाने फिराने के बजाय सीधे अल्फाजों में कह देता हूं, मैं आपकी बेटी मिद्दत से शादी करना चाहता हूं। तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई ये बात कहने की? हाँ? क्यों बुजुर्गो, क्या सारी जिंदगी अपनी इन बेटियों को घर पे बिठा के रखना है और उनकी कमाई खानी है?
शादी वादी नहीं करनी क्या उनकी? दफा हो जाओ इसी वक्त, निकल जाओ मेरे घर से। अरे तुम ये भी भूल गए कि तुम्हारा बाप मेरी और मेरे खानदान की कितनी इज्जत करता था? निकल जाओ अभी। इज्जत की तो बात थी मास्टर साहब, इसलिए खुद चल के आपकी बेटी का रिश्ता मांगने आपके घर आया था, मगर मेरे ख्याल में आपको इज्जत राज नहीं। बुजुर्गो इस उम्र में ना गुस्सा अच्छा नहीं होता। अक्कू अक्कू मुझे उंगली टेढ़ी करना भी आती है। सर मैं आओ बैठ। सर इस फाइल में हमारे लास्ट 3 मंथ्स की कंप्लीट वर्कशीट है, आप एक बार चेक कर लीजिएगा। गुड। अच्छा ये बताओ कि वो ईमेल कर दी थी तुमने बायस को? जी सर कर दी थी, बल्कि मैं देखती हूँ कहीं उनका रिप्लाई ना आ गया हो। गुड। सर मेरे घर से फोन आ रहा है, मैं जरा सुनूं। श्योर। हाँ भाई दानी, तो फिर तुम ऐसा करो तुम फैक्ट्री विजिट कर लो, रियाज साहब तुम्हारे साथ जाएंगे। ओके पापा। और हाँ आलिया ने फोन करके कहा था कि आज खास तौर पे 6:30 बजे तक घर वापस आ जाना, क्योंकि उन्होंने सबद हमदानी और उनकी फैमिली को बुलाया हुआ है डिनर। पापा मुझे 2 बार मम्मा फोन कॉल करके रिमाइंड करवा चुकी हैं। वैसे पापा खैरियत बहुत इम्पोर्टेंट गेस्ट लग रहे हैं जो कि इतना प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। भाई इसके बारे में तो तुम्हारी माँ ही तुम्हें बताएंगी। ओके पापा मैं फिर निकलता हूँ। ओके अरे बच्चों की तरह क्यों रो रही हो मनाल, क्या हो गया है? आ रही हूँ ना, फवाद है ना तुम्हारे साथ। जाओ फवाद के पास बैठो, मैं आ रही हूँ, मैं बस निकल रही हूँ। जान चल मेरी जान, आ रही हूँ आ रही हूँ। ओके इज एवरीथिंग ओके? यस नो नो सर। सर मेरे फादर की तबीयत बहुत ख़राब है, वो हॉस्पिटल में है, आई हैव टू गो। ओ आई मैं आपको ले चलता हूँ। नो सर मैं चली जाऊंगी खुद ही। प्लीज मिन्नत ये सोचने का वक्त नहीं है, आए प्लीज। सर सर तारिक डोंट वरी मैं मैनेज कर लूंगा, प्लीज चलें। मिन्नत प्लीज परेशान मत हो, हम पहुंचने वाले हैं। अगर आप ऐसे रोएंगी तो फिर मैं गाड़ी कैसे चलाऊंगा? नहीं मैं रो नहीं रही, मैं मुझे बहुत घबराहट हो रही। ये लीजिए प्लीज, मैं जानता हूं कि आप बहुत बहादुर हैं, लेकिन कभी कभी अपनी फीलिंग्स किसी के साथ शेयर कर लेने में कोई हर्ज नहीं है, इंसान का बर्डन हल्का हो जाता है। सर मैं बहादुर तो सिर्फ अपने बाबा की वजह से, जैसे जैसे आज मेरी अम्मा इस दुनिया में नहीं है, मुझे डर लगता है कहीं बाबा भी मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर ना चले जाए। आपके बाबा मुस्तकिल बीमार रहते हैं? जी सर उन्हें अस्थमा है, मगर आज जब मैं सुबह आ रही थी तो वो बिल्कुल ठीक थे।
अचानक। डोंट वरी मिथुन, बस हम पहुंचने वाले हैं, इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। मनाल आप ही? फवाद, क्या कहा डॉक्टर ने? इमरजेंसी ट्रीटमेंट दी जा रही है। अभी बाबा ठीक तो हो जाएंगे ना? हाँ मेरी जान, दुआ करा, कुछ नहीं होगा बाबा को। मैं एक मिनट कॉल कर लूँ। ठीक हो जाए, ओके? रियाज साहब, आपको फैक्ट्री का विजिट अकेले ही करना होगा, मुझे एक इमरजेंसी पड़ गई है। थैंक यू सो मच। अभी ये सब ना, ये सब उस दिलावर भट्टी की वजह से हुआ है, ना ही वो घर आता और ना बाबा की यह हालत होती। फवाद, क्या दिलावर भट्टी घर आया था? हाँ, और आपको पता है वो बाबा को धमकी भी देके गया है कि क्या उसे शादी करके रहेगा। क्या? सो व्हाट खाला, एज यूजुअल सलमान तो हॉस्पिटल में ही होता है, मैं क्यों इतनी ओवर एफिशिएंसी दिखाऊं? Anyway, ड्राइवर भेज दिया मैंने, वो टाइम पे पिक कर लेगा। बाबा को कुछ नहीं होगा, ओके? मैं हूँ ना? फवाद, मनाल का ख्याल रखना, उसे अकेला मत छोड़ना घर में, दोस्तों में नहीं निकल जाना। अच्छा, मैंने रियाज को दानियाल के साथ फैक्ट्री जाने के लिए कहा था, लेकिन वो कह रहा है कि दानियाल ने उसे फोन करके मना कर दिया, उसने कहा हम बिजी। तो अगर फैक्ट्री नहीं गया तो कहाँ गया है? मैडम, मैंने वो फ्रेश फ्लावर्स मंगवाए थे, आ गए हैं क्या? वो दीन मोहम्मद लेने गए, बस आता ही होगा। जैसे ही आएंगे मुझे बताना तुम। जी मैडम। अच्छा सुनो, आज बहुत ख़ास मेहमान आ रहे हैं, तो वो पुरानी और जो अच्छी वाली क्रॉकरी कटलरी है ना, महंगी वाली, वो धो दो और तैयार रख देना। जी मैडम। और सुनो, कोई गड़बड़ नहीं होनी चाहिए। जी जी। जाओ। हाय खाला जानी। ओ जानी, तुम आ गई, तुमने तो कहा था तुम नहीं आओगी। खाला आप बुलाएं और मैं ना आऊं, ऐसा कैसे हो सकता है? और फिर दानी के रिश्ते की बात है, मुझसे ज़्यादा एक्साइटेड और कौन होगा? दैट्स ट्रू, लेकिन तुम तो कह रही थी कि तुम्हारे इन लॉज 8 बजे की फ़्लाइट से आ रहे हैं। सो व्हाट खाला, एज यूजुअल सलमान तो हॉस्पिटल में ही होता है, मैं क्यों इतनी ओवर एफिशिएंसी दिखाऊं? एनीवे, ड्राइवर भेज दिया मैंने, वो टाइम पे पिक कर लेगा। आप कहती हैं ना, टेंशन ना लिया करो, खुश रहा करो, राइट? एब्सोल्युटली, वेरी गुड, बैठो। वैसे दानी की मीशा से पहली मुलाकात है, उसको उस रिश्ते से कुछ इतराज़ थी? दानी को कुछ नहीं पता, वो यहाँ आएगा उसको पता चलेगा, और जब वो मीशा को देखेगा ना तो देखता ही रह जाएगा। आखिर मैंने अपने बेटे के लिए हीरा चुना है, हीरा। ऑफ़ कोर्स खाला, अगर हीरे की कदर आपको नहीं होगी तो किसको होगी? डार्लिंग, यू आर सो स्वीट। आप लोगों में से रहमान साहब के साथ कौन? जी मुझे बताइए। अरे दानी, तुम यहाँ कैसे? रहमान फारूकी मिद्दत रहमान के फादर हैं, ये हमारी एक्सपोर्ट मैनेजर है। आई सी, आओ मेरे कमरे में बैठ के बात करते हैं। Thank you.
दरअसल डॉक्टर रिजवी आउट ऑफ कंट्री हैं, तो रहमान साहब की फाइल मेरे पास ही है। घबराने की बात नहीं, उन्हें माइनर सा हार्ट अटैक हुआ है। मैं डॉक्टर साहब, उनकी तबीयत कैसी है अब? क्या हम उनसे मिल सकते हैं? घबराने की कोई ज़्यादा बात नहीं है, लेकिन हार्ट अटैक के बाद 48 आवर्स तक हम उन्हें डिस्चार्ज नहीं कर सकते। अगर आप चाहें तो उनसे मिल सकती हैं, लेकिन गुनूदगी की हालत में। मनाल को लेकर घर जाओ। नहीं आपी, मैं घर नहीं जाऊंगी, मुझे बाबा के पास। क्या बात है आपकी, वो लानत की खैरियत है? तारिक, पता लगाएं दानी किधर है, एक घंटे से बैठे हुए हैं। सो एम्बैरेसिंग, मिसेस समद क्या सोच रही होंगी? और मीशा बेचारी बोर हो रही है, रबिया कितनी बातें करेगी उससे। मैं भी बहुत देर से उसे ही फ़ोन कर रहा हूँ, फ़ोन बंद आ रहा है उसका। ऑफिस में किसी को फ़ोन करके पूछे वो कहाँ है। मैंने उसे बार बार याद दिलाया था कि दफ्तर से आज जल्दी आ जाए। हेलो रिया साहब, जरा दानियाल से बात करिए। क्या? अच्छा ठीक है, ओके। क्या हुआ? मैंने रियाज को दानियाल के साथ फैक्ट्री जाने के लिए कहा था, लेकिन वो कह रहा है कि दानियाल ने उसे फोन करके मना कर दिया, उसने कहा हम बिजी। तो अगर फैक्ट्री नहीं गया तो कहाँ गया है? I don't know how to manage this. दिलावर में तंग किया है ना? कभी कभी मैं सोचता हूँ बेटा कि तुम पे सारी जिम्मेदारियां देने के बजाय मैंने फवाद को ये जिम्मेदारियां सौंपी होती, तो उसकी शख्सियत में ये लापरवाही का अंसर जो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है शायद ना हो। अभी ये सब ना, ये सब उस दिलावर भट्टी की वजह से हुआ है। ना ही वो घर आता और ना बाबा की यह हालत होती। फवाद, क्या दिलावर भट्टी घर आया था? हाँ, और आपको पता है वो बाबा को धमकी भी देके गया है कि उसे शादी करके रहेगा। पापा, रबिया और मैं तुम्हारी रिप्लेसमेंट नहीं है। मैंने उन्हें तुमसे मिलाने के लिए बुलाया था। मैं चाहती हूँ कि तुम्हारी और मीशा की शादी हो जाए। रबिया, आखिर तुम मैरिड लाइफ की अहमियत को कब समझोगी? वो हमारे मेहमान है, इतने अरसे के बाद यहाँ आए हैं, कम से कम एक अच्छे होस्ट की हैसियत से तो तुम्हें घर पे होना चाहिए था। मैं इन मिडिल क्लास लड़कियों को खूब जानती हूँ, जैसे ही घर से कदम निकालती है ना अमीर शौहर की तलाश में निकल जाती है। आप ही
आप उस लड़की को ऑफिस से निकाल क्यों नहीं देती? आई एम श्योर आहिस्ता आहिस्ता वो उस लड़की को भूल जाएगा। बारिशों की बूंदों सा, पेड़ की फफूंदों सा, बारिशों की हुआ गोटे जैसा चुनरी से